ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਸ ਸਮਾਜਿਕ ਸਿੱਖਿਆ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਸਮਾਜਿਕ ਸਿੱਖਿਆ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਸਵੀਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਨੰਬਰ 8 ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੀ ਦੇਣ ਸੀਗੀ ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਸੰਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੀ ਦੇਣ ਸੀ। ਫਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨਾਮਧਾਰੀ ਕੂਕਾ ਅੰਦੋਲਨ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ, ਕਿ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਨੇ ਕੀ ਦੇਣ ਸੀਗੀ ਜੋ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੀ ਦੇਣ ਕੀ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ SST ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵਿਦ ਗੂਗਲ ਫੋਰਮ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਜਾਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੂਗਲ ਫੋਰਮ ਭੇਜਿਆ ਜਾਏਗਾ ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅਭਿਆਸ ਟੈਸਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਸਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ, ਲਾਈਕ, ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦਾ ਕੀ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ PSEB ਦੀ ਜੋ ਸੈਕਿੰਡ ਟਰਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਨੂੰ 2 ਮਾਰਕਸ ਦਾ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਹਦਾਇਤਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਇਸ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ PSEB ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰਾ ਸਿਲੇਬਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਸਦੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ SST ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ 'ਤੇ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਟੋਪਿਕ। ਤਾਂ ਕੀ ਦੇਣ ਹੈ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੀ, ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਸਿੱਖ ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਲਹਿਰਾਂ ਨੇ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਸੀਗੀ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਲਹਿਰ ਸੀ। ਇਸ ਨੇ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਲਹਿਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੀਤਾ। ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ, ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਜੀ ਦਾ। ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ 1824 ਤੋਂ 1883 ਈਸਵੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੇ ਬਾਨੀ ਸਨ। ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਕੌਣ ਸਨ? ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੇ ਬਾਨੀ ਕੌਣ ਸਨ? ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1875 ਵਿੱਚ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ। 1875 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਥਾਪਨਾ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਵੱਲੋਂ 1875 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1877 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਸ਼ਾਖਾ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਖੋਲ੍ਹੀ। 1877 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਸ਼ਾਖਾ ਕਿੱਥੇ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਆ? ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਆ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕਿ ਮਾਰਚ 1877 ਵਿੱਚ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਅਸੀਂ ਇਸਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ 1877 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ 1877 ਵਿੱਚ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 2 ਮਹੀਨੇ ਠਹਿਰੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ ਭਾਸ਼ਣ ਲਾਹੌਰ ਵਿਖੇ ਅਨਾਰਕਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਸਮਾਜ ਮੰਦਿਰ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪੈਰਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪੈਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਹੀ ਵਧੀਆ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ 1877 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਸਰਸਵਤੀ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 2 ਮਹੀਨੇ ਠਹਿਰਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਭਾਸ਼ਣ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਲਾਹੌਰ ਵਿਖੇ ਅਨਾਰਕਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਆਪਣਾ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਸਮਾਜ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਇਗਜ਼ਾਮ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ, ਤਾਂ PSEB ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ PTET ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ PTET ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਲਮੋਸਟ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ SST ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ 10th ਕਲਾਸ ਦੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਉਸਦੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸਮਾਜਿਕ ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਭਰਪੂਰ ਯੋਗਦਾਨ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਡਮੁੱਲਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ। ਉਸ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਮਿਲਵਰਤਨ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਬਲ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਕੂਲਾਂ ਅਤੇ ਕਾਲਜ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸਵਦੇਸ਼ੀ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਵੀ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਮਿਲਵਰਤਨ ਔਰ ਸਵਦੇਸ਼ੀ ਲਹਿਰ ਜੋ ਕਿ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘਰਸ਼ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਦਮ ਸੀਗੇ। ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਨਾ ਮਿਲਵਰਤਨ, ਸਵਦੇਸ਼ੀ ਲਹਿਰ ਵਰਗੇ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ
हथियार की तरह जिसनों के इस्तेमाल करके लोगों के सहयोग के नाल अंग्रेजों के विरुद्ध इसनों इस्तेमाल किया गया। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने केवल विद्या राही ही ब्रिटिश लोगों का विरोध नहीं किया सगों उन्होंने पंजाब विच पंजाबियों के कौमी जज्बे को भी जगाया। स्वामी दयानंद सरस्वती ने भारतीयों को अपने देश और सभ्यता उत्ते माण रखने की सिक्ख्या दी। इस पक्षों भी उन्हों का असर पंजाबियों उत्ते पिया। लाला लाजपत राय, सरदार अजीत सिंह और शरदा नंद वर्गे देश भगत आरिया समाज की ही देन हैं। तो ये महत्वपूर्ण नाम असी याद रखने हैं, लाला लाजपत राय जी, सरदार अजीत सिंह जी, सरदार नंद, ये जड़े आरिया समाज की ही देन हैं। भाई परमानंद और लाला हरदयाल भी प्रसिद्ध आरिया समाजी सन। भाई परमानंद और लाला हरदयाल जी का नाम तो तुम सारे ने सुने ही होएगा। ये भी जड़े प्रसिद्ध जड़े आरिया समाजी सी। आरिया समाजियों दी राजनीतिक गतिविधियां देखते अंग्रेज सरकार पंजाब विच आरिया समाजियों उत्ते कड़ी नज़र रखन लगी। जिहड़े आरिया समाजी सरकारी नौकरी विच सन उन्हां उत्ते शक कीता जाण लगा। इत्थों तक कि उन्हां नूं बनदियां तरक्कियां भी ना दित्तियां गईयां, यानी कि अंग्रेज़ां नूं अहसास हो गया कि जो आरिया समाज साडे खिलाफ़ जा रहा है, इसलिए उस नाल संबंधित जिन्ने भी अधिकारी से उन्हां नूं तरक्कियां यानी कि उपर पदवी नहीं दित्ती गई, उन्हां नूं जिहड़ा उत्थे ही सीमित रख्या गया जिथे वह पहला काम करदे सीगे। 1892 आरिया समाज कॉलेज पार्टी ते गुरुकुल पार्टी विच वंडिया गया। हुण 1892 ईस्वी दे विच इसदे दो हिस्से हो गए है जी, एक आरिया समाज कॉलेज पार्टी है ते दूसरा गुरुकुल पार्टी है। दो पार्टियां दे विच ये वंडिया गया हैगा आरिया समाज। तां कॉलेज पार्टी लाला लाजपत राय अते महात्मा हंसराज अनुसार वेदां दे नाल नाल अंग्रेजी साहित अते पछमी विज्ञान दी सिक्ख्या देने दे हक विच सी। हुण देखो जिहड़ी कॉलेज पार्टी सी दो पार्टियां विच वंडिया गया, एक कॉलेज पार्टी है दूसरा गुरुकुल है। कॉलेज पार्टी की सी कि लाला लाजपत राय अते महात्मा हंसराज अनुसार वेदां दे नाल नाल अंग्रेजी साहित अते पछमी विज्ञान की सिक्ख्या देने दे हक विच सन। इस ते अंग्रेज़ सरकार अते आरिया समाजियों विचकारला पाड़ा छेती ही मिट गया, पर फिर भी आरिया समाजी देश दे आजादी घुलाटियां दे सहायक रहे। आरिया समाजियां दे अखबार भी पंजाब की आज़ादी की लहर विच पूरी तरह सरगर्म रहे। तो यह योगदान सीगा आरिया समाज का आज़ादी की लहर दे विच। ठीक है, अगे असीं पढ़ रहे किसान लहरां दा उत्थान, ते उस समय जिहड़ा किसान लहरां दा उत्थान किस तरह होया, इन्हां दा की योगदान है। अंग्रेजी सरकार की आर्थिक नीति प्रशंसा योग नहीं सी। सरकार ने भूमि कर अते सिंचाई कर वधा दिता सी, इस कारण किसानां विच असंतुष्टा की लहर दौड़ गई सी। जदों भूमि कर अते सिंचाई कर वधाया गया तां किसान कह लो कि निराश सीगे इस गल नूं लैके अंग्रेजां दे विरुद्ध। अंग्रेज़ सरकार की माल नीति भी बड़ी कठोर सी। सोके या काल के समय विच भी जमीन का मामला लैण विच कोई छूट नहीं सी कीती दित्ती जांदी। किसानां नूं अपनी जिहड़ी जमीन आ गहने रख के वेच के या माल पंगर लिया सॉरी इत्थे डंगर माल डंगर यानी कि पशु वेच के मामला उतारना पैंदा सी। 1875-78 विचकार पंजाब दे किसानां दी जिहड़ी कुल गहने पई जमीन वह 1,65,000 एकड़ सी, जो कि 1884-85 दे विच गहने पई जमीन दा जिहड़ा रकबा वध के 3,85,000 एकड़ हो गया सी। यानी कि कहन दा मतलब कि किसान जिहड़े दिन प्रति दिन जिहड़े गरीब हो रहे सीगे उहनां दी गिनती है जिहड़ी वध रही सीगी। सिट्टे वजो पंजाब विच किसानी लहरां ने जन्म लिया। तो जो किसी चीज़ का अंत होना बेटा जां कोई चीज़ बहुत ज़्यादा कह लो कि हावी हुंदी है किसी ते, फिर उहदा विरोध होना शुरू हुंदा। उस तरह ही फिर किसानां ने भी जिहड़ा विरोध करना शुरू किया अंग्रेज़ां का। उन्हां दी जिहड़ी अगवाई है सरदार अजीत सिंह लाला लाजपत राय, सूफी अंबा प्रसाद अते सैयद हैदर कॉलोनिया अली वर्गे नेतावान ने की 1905-07 दौरान नहरी पानी के वाधाए मालिए के खिलाफ नहरी कॉलोनिया व्डे पदर से जोड़ा विरोध प्रगट किए गए। बांके दयाल का लिखिया गीत पगड़ी संभाल जट्टा घर घर में गूंज उठा। मोस्ट इंपोर्टेंट है जी, बांके दयाल पगड़ी संभाल जट्टा गीत किसका लिखा हुआ है। ये अक्सर ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कंपीटीटर एग्जाम के भी, अगर स्टेट लैवल का तुम कई एग्जाम देने हो तो बहुत सारे एग्जाम के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर है जी बांके दयाल जी द्वारा जो पगड़ी संभाल जट्टा गीत आ वह की किया गया सीगा लिखा गया सीगा। ठीक है, बांके दयाल ये नाम भी असी याद रखना है। नैक्सट है जी साढ़े को कदर अंदोलन इन द मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट ऑफ अवर जो अज की साड़ी वीडियो का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है।
ठीक है जी, गदर लहर या गदर अंदोलन, गदर मूवमेंट, उसके बारे असी पढ़ांगे कि आर्थिक संकट में फसे पंजाबियों 1905 रोटी की भाल लई फिजी काना, ये नाम जरूर याद रखियो। 1905 की गल हो रही है तो जो आर्थिक संकट में लोग फस गए तो उन्होंने फिजी काना अलग अलग जिहड़ा कह लो कि देशों के जिहड़ा रोटी दे लई अपना कारोबार करन दे लई जाना पिया, मलाया, कनेडा, अमेरिका आदि देशों में जाना पिया। भारत तो बाहर गए इन्हां पंजाबियों ने बहुत बाहर रह के भी देश की आज़ादी लई कह लो कि यतन किए। उन्हां यतना विचों एक महत्वपूर्ण यतन गदर अंदोलन सी। इस अंदोलन का केंद्र जिहड़ा अमेरिका महाद्वीप से, ठीक है। हुण गदर अंदोलन का जिहड़ा केंद्र किहड़ा है, अमेरिका महाद्वीप है। ये भी एक महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता तो ज़्यादातर इंडिया जिहड़ा इहदा आंसर बच्चों वल्लों टिक कर दिता जाता है, तो अमेरिका इहदा केंद्र सी, अमेरिका महाद्वीप। बाहरले देशों विच भारतीयों नूं घिरना की नज़र नाल देखिया जाता सी। इस घिरना के कारण ही भारती गुलाम देश के वासी सन, इसलिए उन्होंने मन में लोकतंत्र ते सुतंत्रतावां सुतंत्रता की भावना पैदा हो गई। इस तो बिना अखबार ते किताबां नूं पढ़ के भी अमेरिका विच वसे भारतीयों ने अपने देश नूं आज़ाद करवाउण दा यतन किया। यानी कि हौली हौली जदों लोकां नूं जानकारी हुंदी गई, ज्ञान हुंदा गया, तो उन्होंने अपने आप नूं आज़ाद करवाउण दे यतन करने शुरू कर दिते। गदर पार्टी का जन्म, ठीक है जी, नोट डाउन रखियो, गदर पार्टी का जन्म है जिहड़ा 1913 सन फ्रांसिसको, ठीक है, सन फ्रांसिसको। जिस तरह असीं पहला गल की थी कि अमेरिका इसका केंद्र सीगा, तो अमेरिका दे विच जिहड़ा सन फ्रांसिसको दे विच जिहड़ी इहदी स्थापना हुई है, गदर पार्टी का जन्म होया, तो इसका प्रधान बाबा सोहन सिंह पकड़ा नूं बनाया गया, लाला हरदयाल नूं मुख सकत्तर, कांशी राव नूं सकत्तर अते खजानती, केसर सिंह नूं मीत प्रधान अते करीम बख्श ते मुंशी राम नूं प्रबंधक सकत्तर बनाया गया सी। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट नॉलेज है, तो नॉलेज दे लई भी है और बहुत अच्छी जानकारी भी है, ठीक है। तो ये असी अपने कोले अंडरलाइन कर लिया करो नाल दी नाल अपनी बुक के उपर, और अगर अच्छी लगती है इसका स्क्रीनशॉट लेके इसनों अपनी कॉपी के उपर भी असी नोट कर सकते हैं, इस तरह की जिहड़ी साडे लई महत्वपूर्ण जानकारी है, ठीक है जी। नैक्सट है, इस संस्था ने सन फ्रांसिसको तो उर्दू विच एक साप्ताहिक पत्र गदर कढ़ना शुरू किया। ये भी महत्वपूर्ण है कि गदर पार्टी द्वारा किहड़ा गदर जिहड़ा शुरू सॉरी अखबार जिहड़ा शुरू किया गया सी, साप्ताहिक पत्र जिहड़ा शुरू किया गया सी इन्हां द्वारा गदर। संतावना का काम करतार सिंह सराबा नूं सौंपिया गया, संपादना का जिहड़ा काम करतार सिंह सराबा नूं सौंपिया गया, उसकी मेहनत सदका वह अखबार हिंदी, पंजाबी, गुजराती, बंगाली, पछतो ते नेपाली भाषा में भी छपन लगा। इस अखबार के कारण इस संस्था का नाम गदर पार्टी रखा गया। हम इस संस्था का मुख्य उद्देश हथियारबंद बगावत राही भारत अंग्रेज आज़ाद करवाना सी, इसलिए इस पार्टी ने निम्नलिखित सुझाव रखे। हुण इहदा मुख काम सीगा आज़ाद करवाना भारत नूं, और हथियारबंद सेना विच बगावत का प्रचार करना इहदे जिहड़े मुख उद्देश सीगे, इहनां दे अंग्रेजां दे पिट्ठुआं की हत्या करना, यानी कि जो सूहां दिंदे सी, कनसूहां दिंदे सी कि क्रांतिकारियां दीआं कि कित्थे लुके होए हन जां किहड़ियां गतिविधियां चल रहीआं, इस तरह दे उहनां नूं बोलदे सी अंग्रेजां दे पिट्ठू, जिहनूं तुसीं आम भाषा विच जासूस बोल सकदे, ठीक है, जो जासूसी करदे सीगे, ठीक है। तो उन्हां दी हत्या करनी, जेलां तोड़नियां, सरकारी खजाने अते थाने लुटने, क्रांतिकारी साहित छापना ते वंडना, अंग्रेजां दे दुश्मनां दी सहायता करनी, सॉरी जो अंग्रेजां दे खिलाफ होने की सहायता करनी, हथियार इकट्ठे करना, बंब बनाउणे, रेलवे डाक तार नूं कट्टणा ते भन्न तोड़ करनी, क्रांतिकारियां दा झंडा लहराउणा, क्रांतिकारी नौजवानों की सूची तैयार करना। कामा काटा मारू की घटना मगरों, ये कामा काटा का मारू की जी घटना हैगी है सारी अगे सानू आएगा टॉपिक है पूरे का पूरा, तो उसके असी क्लीयर करांगे। काफ़ी गिनती में भारतीय लोग अपने देश परते, वो भारत में गदर राही अंग्रेजों को देश विचों कढ़ना चाहते सन। अंग्रेज सरकार बड़ी ही चौकसी तो काम ले रही सी, बाहरों आने वाले हर बंदे की पहचान छानबीन होंदी सी, शौक सॉरी शक होने पर उस बंदे नज़रबंद किया जाता सी, जिहड़ा बंदा बच जाता सी वह गदरिया नाल रल जाता सीगा। तो गदर पार्टी और बाहरों परते क्रांतिकारियों की अगवाई रास बिहारी बोस ने की, ये भी महत्वपूर्ण है कि बाहरों आए हुए और गदर पार्टी की जिहड़ी अगवाई है कौन कर रहा सी, तां रास बिहारी बोस का जिहड़ा नाम तुसीं अपने कोले याद रखना, ठीक है जी। अमेरिका तो परते करतार सिंह सराबा ने भी भाई परमानंद झांसी नाल संबंध कायम किए, और बनारस विखे श्री राम बिहारी बोस के लुकवें अड्डे का पता करके उस नाल भी संपर्क कायम किए। रास बिहारी बोस ने
ठीक है जी, लाहौर, फिरोजपुर, मेरठ, अम्बाला, आगरा, कानपुर, इलाहाबाद, बनारस, लखनऊ, मुल्तान, जेहलम, कोहाट, रावलपिंडी, पेशावर, मर्दान आदि छावनियों में प्रचारक भेजे। उन्होंने प्रचारकों ने फौजियों को बगावत लिए तैयार किया। नाल ही नाल करतार सिंह सराभा ते भाई निदान सिंह चुग ने इस्लामिया राही स्कूल लुधियाणा के विद्यार्थियों विच भी बड़ा कम किया। सराभा ने लाल राम सरनदास कपूरथला नाल मिलके गदर कट्टण लई प्रेस चालू करनी चाही पर असफल रहा। फिर भी वह लुधियाणा अते लाहौर तो साइक्लोस्टाइल करवा के गदर गूंज कड़दा रहा। झाबेवाल लुधियाणा अते लोहट बद्दी नाभा विखे पंप बनाउंदा काम शुरू किया गया। इस समय आज़ाद भारत लई एक झंडा तैयार किया गया जिसनों सभना थावां ते करतार सिंह सराभा ने ही लहर ही वंडिया। 21 फरवरी 1915 का दिन बगावत लिए निश्चित किया गया। करतार सिंह सराभा ने फिरोजपुर उत्ते हमला करना सी। वो 19 फरवरी अपने साथियों नाल कीर्तनी जत्थे के रूप में फिरोजपुर पुज भी गया सी। पर अमृतसर के एक सिपाही कृपाल सिंह, ये नाम जरूर याद रखियो, कृपाल सिंह की गद्दारी के कारण जी सारी उन्होंने प्लैनिंग है जी वो असफल रही सी। कृपाल सिंह, ठीक है, सिपाही कृपाल सिंह ने धोखा दे दिता। सिट्टे वजो गदरिया की पोल समय तो पहला ही खुल गई। अंग्रेज़ सरकार ने एकदम सारी कार्रवाई कर ली। संबंधित सैनिक अते हथियार खो ले गए अते उन्होंने कैदी बना लिया गया। अनेक क्रांतिकारी अते गदरी नेता फड़े गए। करतार सिंह सराभा ते रास बिहारी बोस नूं पंजाबी पोशाक पहन के रास बिहारी बोस पंजाबी पोशाक पहना के गड्डी चढ़ा दिता। बनारस की गड्डी चढ़ा दिता। लाहौर साजिश केस चलिया। 46 क्रांतिकारियों ने फांसी हुई जिन्हों में करतार सिंह सराभा से। 16 नवंबर 1915 की गल है जो करतार सिंह सराभा को फांसी दी गई। 194 क्रांतिकारियों को उम्र कैद दी गई। जिहड़े सैनिक बागी हो गए सन उन्होंने गोली नाल उड़ा दिता गया। अंत यह लहर है जी नाकामयाब रही। तो अगला जिहड़ा साडा टॉपिक है कामागाटा मारू की घटना, यह असीं नैक्सट वीडियो दे विच क्लीयर करांगे। जिस तरह मैं तुहानूं वीडियो दे स्टार्टिंग विच दस्या सी कि एक लिंक इस वीडियो दे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन दे विच होएगा जिस ते तुसी क्लिक करोगे तो वो वीडियो चालू होएगी और इस जो अज दा साडा टॉपिक है ये नाल संबंधित उहदे विच तुहानूं अभ्यास टेस्ट मिलेगा जो तुसी जरूर करना जी, ठीक है। और अगे तो अगे वीडियो नूं लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा सारिआं दा वीडियो देखण लई। धन्यवाद जी।